जावंगे गड्डी मोड़ांगे, फिर सारे के सारे सिग्नल तोड़ांगे। अबे देख के चल ले भाई, खामखा आगे चलना मेरे। साले मोटे अंधा हो रहा, एक तो पीछे से साइकिल मार रहा आके और मेरे से ही कह रहा देख के चल ले। अबे शुक्र मैं ना बहुत नसीब वाला तू जो आज संडे पड़ गया। क्यों बे मोटे, दुआ मांग के बुलाया तूने संडे आज, और नसीब वाला क्यों हूं मैं? क्योंकि संडे की छुट्टी पड़ गई इसलिए साइकिल चला रहा हूँ। अन्नी मैं चलाता हूँ ट्रक, वो भी 24 टेरा। तेरे ऊपर चढ़ा के तेरी चटनी सी बना देता और तू कद्दू भी ना उखाड़ पाता कुछ मेरा। ट्रक ड्राइवर। अबे हम ट्रक ड्राइवर को तो खौफ ही अलग है।